गाइस, तो जोन से एनिमल मुझे तंग करते थे, मैंने उनको अपनी कैदियों में रख दिया है। अभी तक मैं इनके पाँव वगैरह बांधे हुए हैं ताकि ये भाग न पाए। इसमें वो आपको बता रहा, बाकी सारे मिल्ट हुए थे, नीचे वाले पोस्टर मिल्ट हुए थे, और ये नहीं वो में से मेरा एक पपी ये ठीक। उसके बाद फिर जोन सी आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। बाय बाय।